टॉप 3 अमेजिंग फैक्ट। दोस्तों, क्या आपको पता है कि दुनिया में सबसे पहले संविधान का निर्माण करने वाला पहला देश संयुक्त राज्य अमेरिका था। फैक्ट नंबर 2, भूटान दुनिया का एकमात्र ऐसा देश है जहां पर पानी की कमी, खाने की कमी, जल प्रदूषण और वायु प्रदूषण नहीं हुआ है। पूरी दुनिया में जापानी लोग समय के सबसे ज्यादा पाबंद होते हैं, यहाँ तक कि जापान की ट्रेन भी 30 सेकंड से ज्यादा लेट नहीं होती है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब करें।